ओडिशार पिछा छाड़ुनी लघुचाप पुणी आसिबो कि बड़ बात्या। बंगोपसागर रे दाना बांधुची घूर्णिबलय 21 रे सृष्टि होई 23 रे नेब गभीर अवपातर रूप। एबेठारु ओडिशावासी मनरे पशिलाणी भय। अवपातर रूप नहीं पुणी ओडिशा को 2 दिन घांटिब। पुणी डराइलाणी वर्षा भय। आसुछि बड़ वर्षा, मार्गशीर रे भिजिब ओडिशा। बंगोपसागर रे आसुछि आउ एक लघुचाप। काली सुधा दक्षिण अंडमान सागर एवं आखपाख अंचल में घूर्णिबलय सृष्टि होबार संभावना रही। तेरे यापर आसंता 23 सुधा दक्षिण पूर्व बंगोपसागर में लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होबार संभावना रही। यार परवर्ती 2 दिन में दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर में अवपात होबार संभावना रही। एने पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना दी जाइए। तेबे यार प्रभाव केउं भली भाबे रहिबो से नहीं स्पष्ट होई नहीं। बंगोपसागर में लघुचाप सृष्टि होबाकु थिबा बेले समस्तक मनरे बात्या को नहीं भय घारिछि। केबे लघुचाप अवपातर रूप नेबा परे यह स्पष्ट होई परिबो। साधारणतः मार्गशीर मासरे वर्षा हेउथिबा बेले एहा द्वारा केवल वर्षा हेबा नै आकलन करा जाउछि। बंगोपसागर में लघुचाप सृष्टि होइतिबा बेले समस्तक मनरे बात्या को नहीं भय घारिछि। केबे लघुचाप अवपातर रूप नेब आ एहा परे स्पष्ट होई पारे। सेपटे राज्यर किछि स्थान में 15 डिग्री तले रहुथिबा बेले अनेक स्थान में शीतर लहरी जारी रही। केतेक स्थान में कुहुड़ी नहीं मध्य हाई अलर्ट जारी होइछि। एहारी भितरे लघुचापर खबर समस्त को डराई देइछि। वर्षा हेले शीत आहुरी हेबा नै आकलन करा जाउछि। 21 तारिख में बंगोपसागर में घूर्णिबलय सृष्टि होई 23 तारिख में अवपातर रूप नेब पश्चिम उत्तर पश्चिम दिग दे गति करिबा लघुचाप। तेज 21 तारिख में घूर्णिझड़ केउं प्रभाव पकाउछि ताहा उपरे समस्तक नजर। सेपटे वर्षा हेले यह छाड़िबा परे शीतर प्रकोप वृद्धि पाइपरे।